Hello students, good morning. Open your English reading book. Find out your book page number 15. तो आज का हमारा टॉपिक है लर्निंग स्किल्स. आज हम करेंगे माई क्लासरूम. यू स्टडी इन क्लासरूम. आप क्लासरूम में स्टडी करते हो, पढ़ाई करते हो. सी व्हाट यू हैव इन क्लासरूम एंड लर्न दैम. देखें कि क्लास में क्या क्या चीज़ें होती है, क्या क्या है, और उन्हें सीखें. ठीक है. जैसे कि सबसे पहले क्लास में क्या होता है? टीचर, ब्लैक बोर्ड, टेबल, चेयर, बुक, चौक, डस्टर, स्टूडेंट, बेंच, डेस्क, पेंसिल, इरेजर, रूलर, स्कूल बैग, वाटर बॉटल, मैप, बुक शेल्फ, डस्टबिन, ग्लोब एंड चार्ट. ठीक है. लेट अस ट्राई. आंसर दीज क्वेश्चंस. विच स्कूल डू यू गो टू स्टडी? आप किस स्कूल में स्टडी करने के लिए जाते हैं? आई स्टडी इन आदर्श भारती इंटरनेशनल स्कूल. ठीक है. व्हाट इज योर प्रिंसिपल्स नेम? माई प्रिंसिपल्स नेम इज मिस्टर कृष्ण कुमार धारनिया. ठीक है. आगे है क्वेश्चन नंबर 3. व्हाट इज योर क्लास टीचर्स नेम? माई क्लास टीचर्स नेम इज मिसिज सीमा. ठीक है. मिसिज सीमा मैम. इनके आपने यहाँ पर आंसर देने हैं. ठीक है. बट राइट एनी 4 थिंग्स यू सी इन योर क्लासरूम. आपने यहाँ पर 4 थिंग्स यानी कि 4 चीज़ें ऐसी लिखनी है आपने जो आप क्लासरूम में देखते हो. ठीक है. जैसे क्या देखते हैं हम? बुक,